तो हेलो इंस्टाग्राम फैमिली, आज हम आप लोग को एक चीज दिखाने वाले हैं जो अपना जिसका गांव में जंगल होगा उधर ही मिलता है। और जंगल का एक फल है, ठीक है। हम दिखाने वाले हैं क्या चीज है। और जिसके गांव में जंगल होगा, झाड़ी होगा, वही मिलता है। मगर आज हमको बेंगलोर सिटी में खाने के लिए ये चीज मिला है। हम आप लोग को दिखा रहे हैं एक। तो दोस्तों देखिए, ये है, ये आप लोग बता सकते हैं ये किस चीज का फल है। ये खाने वाला चीज है, क्या चीज है ये। हमको बेंगलोर सिटी में आज पहली बार मिला है और मैं लेकर आया हूँ, सब्जी बन रहा हूँ इसका। और एक भाई ने आज तोड़ कर लाया है, इतना ढेर लाया है, ठीक है, 250 ग्राम है। और ये आप लोग बताइए है क्या चीज, ठीक है। ये देखिए, बताइए है क्या चीज ये। बिल्कुल करेली जैसा दिखने में लगता है, और आप लोग बताइए जो खाया होगा कमेंट बॉक्स में इसके बारे में मैं डाल दूंगा। आप लोग को मालूम नहीं होगा, नहीं तो जिसको मालूम है वो कमेंट करके बताया है क्या चीज भाई।